नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल संदीप चौहान में स्वागत है। तो आज हम आपको हिंदी टाइपिंग एक छोटा सा नज़ारा दिखा देते हैं। तो आइए, आपको ASI में किस प्रकार आपको तैयारी करनी है देख लेते हैं। एक छोटा सा नज़ारा हमारी टाइपिंग देख लो। देख लीजिए, जो हमारी स्पीड आई है वो आई है, नेट स्पीड जो आई है वो आई है 68। नेट स्पीड 63 आई है और ड्यूस स्पीड जो आई है वो आई है 68। तो और जो हमारी एक्यूरेसी आई है वो आई है 92%। तो आपको और ऊपर देख लेते हैं, ऊपर ये लिखी हुई है नेट स्पीड। जो पेपर में ASI के पेपर में जो काउंट होती है वो होती है नेट स्पीड। नेट स्पीड 63 आई है और ड्यूस स्पीड 68 आई है। तो वो एक्यूरेसी हमारी आई है 92%। तो 8 मिनट की टाइपिंग हमने उठाई है और ASI के एग्जाम में जो होती है वो 15 मिनट की टाइपिंग होती है। तो आप इस प्रकार टाइपिंग कर सकते हो। यदि आपको टाइपिंग से संबंधित कोई भी समस्या है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।